हेलो एवरीवन, I'm डॉक्टर आसिफ, स्पाइनल स्पोर्ट्स इंजरी स्पेशलिस्ट। आज हमारे साथ मिस्टर अरविंद तलवार भी हैं, जो कि एक बाइकर भी हैं और ये ट्रैकिंग पे भी जाते हैं और इनको काफी ज्यादा फिटनेस फ्रीक हैं और बाइक का काफी शौक है इनको, बाइक राइड करने का, और काफी इन्हें जो है वो किया हुआ है, ट्रैकिंग काफी की हुई है। अभी बात करेंगे तो ये अपने बारे में बताएंगे इन्होंने क्या क्या किया हुआ है। इनको डिस्क का प्रॉब्लम हुआ था L3, L4, L4, L5 में, और बाइक राइडिंग की वजह से या किसी वेट उठाने की वजह से, झटका लगने से भी ये चीज हो जाती है। तो उसके बाद से इनको एक बैक में पेन स्टार्ट हुआ था और शियाटिका हुआ था, जो कि काफी सीवियर था। और उसके बाद इनका ट्रीटमेंट हमने कायरोप्रैक्टिक से किया और कायरोप्रैक्टिक ट्रीटमेंट इनका अभी चल ही रहा है। तो इससे पहले हम इनसे बात करेंगे मिस्टर अरविंद तलवार जी से कि इनका क्या प्रॉब्लम था। पहले ये बताइए कि आप कोई बाइक राइडिंग कब से कर रहे हैं? बाइक राइडिंग तो मैं स्टूडेंट लाइफ से कर रहा हूँ। पहले मैं साइकिलिंग करता था, फिर मैं स्कूटर चलाता था, फिर मैं बाइकिंग करता हूँ। बाइकिंग तो मैं अभी रेगुलर करता रहा हूँ। इस साल भी मैं 2 बाइकिंग ट्रिप पे गया हूँ। अच्छा। हाँ, पहला ट्रिप जो है ना वो किया था, गोमुख पे किया था। हाँ। गंगोत्री तक गए थे, वहां से देहरा ट्रैक किया था हमने। हाँ। और करीबन 4-5 फुट स्नो के बीच में से हम क्रॉस करके गए थे। और उसके बाद सेकंड ट्रिप हमने किया था जो पर्वत और आदि कैलाश का, वो जुलाई में किया था। और उसके अलावा मैंने इस साल जो है ना हम ट्रैकिंग कर चुके हैं, 7 बद्री हैं, 7 बद्री की ट्रैकिंग कर चुके हैं। 22 दिन का ट्रिप था। और उसके बाद जो है ना 4th जो है ना इस साल जो हम गए थे वो गए थे और जो है ना अब क्या बोलते हैं इसको, अमरनाथ। मेरी वाइफ मेरे साथ होती है हमेशा। हाइकिंग पे मैं अकेला जाता हूँ, अदरवाइज मैं गाड़ी ड्राइव करके जाता हूँ। पर जो मुझे लगता है कि जो मैं ओम पर्वत और आदि कैलाश गया था, वहां पे मेरी कमर को बहुत ज्यादा जंग लगे हैं। अच्छा। क्योंकि टोटल तो बहुत हाइट थी और 19,000 फुट पे हम गए थे। और उसके अलावा जो है ना वहाँ जंग बहुत लगे। उसके बाद में मैं खेती भी करता हूँ घर में, तो खेती में जो गमला उठाते समय मेरे को फीलिंग हुई थी कुछ गड़बड़ी हुई है। तो उसके बाद 2 दिन बाद जो दर्द पेन स्टार्ट हुआ, फिर मैंने इधर उधर जो है ना चेकअप कराया। तो मेरे को जो है ना डॉक्टर्स ने कहा ये ऑपरेशन कराना। मैंने कहा भैया थैंक यू वेरी मच, मुझे नहीं आपसे बात नहीं करनी है। फिर मैंने नोएडा जाना, तो फिर आपसे मुलाकात हुई जी। तो फिर आपके पास आना स्टार्ट किया। तो आज मेरा लास्ट सेशन है आपके साथ जी। और मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि भाई मैंने इस सर्दी तक मैं फिट हो जाऊंगा। अगले साल फिर मुझे ट्रैक करना है। वेरी गुड। जो पेन, एक सीवियर पेन शुरू में होता था जो आपको बहुत ज्यादा तंग करता था, वो पेन अभी क्या कंडीशन है पेन का? पेन अब ऑलमोस्ट क्योर है। मैं अभी परसों भी जो है ना मथुरा तक गाड़ी ड्राइव करके आया हूँ। अच्छा। और मैं रेगुलर ड्राइविंग तो मैं करता ही रहा हूँ, क्योंकि अभी पीछे जो है ना मेरे बेटे की शादी थी, तो मैं जो है ना उधर गया था गणेश रणथंबोर। अच्छा। वो भी 12 किलोमीटर का ट्रैक है। तो मैंने ड्राइव भी किया था, ट्रैक भी किया था, 900 किलोमीटर ड्राइव किया था और फिर ट्रैक करके। पर जो है ना सबसे बड़ी बात यह है कि हम लोग मानते हैं कि हमारे अंदर अगर विल पावर है और हमारी सोच कहती है कि हम ठीक रहेंगे, हो जाएंगे, तो 100% हो जाएंगे। सोच होनी चाहिए। बिल्कुल ठीक कहा ने, अगर आपका विल पावर स्ट्रांग है और पॉजिटिव माइंड है तो डेफिनेटली आप किसी भी प्रॉब्लम में हो, आपकी रिकवरी के चांसेस बढ़ जाते हैं, क्योंकि आपका ब्रेन उसी तरीके से रिस्पॉन्स करता है और सारी हीलिंग पावर जो है वो ब्रेन के पास है। अगर आप पॉजिटिव ब्रेन के साथ कोई भी चीज फॉलो करेंगे और उसमें अगर आप पूरा पॉजिटिविटी रखेंगे तो डेफिनेटली आपको उसके रिजल्ट भी मिलेंगे। तो देखा आपने, सुना अरविंद जी की कितनी कहानियां हैं, जो कितने किनके किस्से हैं, कितनी इन्होंने ट्रैकिंग करी है और कितना इनको शौक है ट्रैक करने का। अभी भी ये इनको मना करने के बावजूद चुपचाप से ये ड्राइव करके आ गए मुझे अब पता चला है। तो आज इनका हम एक, जैसे अभी मैंने बताया कि आज हम लास्ट एक कायरोप्रैक्टिक सेशन करने जा रहे हैं, तो हम आपको दिखाएंगे कि हम कैसे L3, L4, L5 डिस्क को एडजस्ट करते हैं। देखिए अरविंद जी का जो इनका पॉस्चर है, वो पॉस्चर जो हमारा लंबर एरिया का जो लंबर कर्व होता है वो कर्व स्ट्रेटन है और काफ़ी जो L1, L2, L3 काफ़ी स्ट्रेट एंड प्रोमिनेंट दिखाई दे रहा है हमें। ये पॉस्चर में अलाइनमेंट हो जाता है जब भी कोई हमें इंजरी होती है डिस्क में, और हम जब डिस्क इंजरी से रिकवरी कर रहे होते हैं तो हमें काफ़ी सारे रिस्ट्रिक्शंस होते हैं, बॉडी सेल्फ एडजस्ट करती है उसकी वजह। बस लूज।
सांस लेके सांस छोड़िए, शोल्डर को लूज रखिए, कमर को ढीला छोड़िए, यस, ब्रीद इन, ब्रीद आउट, बस इधर घूम जाइए, ढीला रखेंगे, लंबा सांस लेके सांस छोड़िए, बस. So you have seen the chiropractic adjustment for L3, L4, L4, L5 disc. If you have any similar issue, if you have any similar problem, you can write down in our comment box. We will get back to you. Thank you viewers for watching our video. Please do subscribe the channel and press the bell button. Thank you very much.